अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय न्यू मिनी व्लॉग। तो ये है हमारा मॉन्स्टर केज माशाल्लाह से। यहाँ पर हमारे विशेष भाई साहब भी जो है अपना घूमने में लगी हुई हैं। ये है हमारा फीमेल बटर और ये मेल बटर आपसे कुछ कहना चाहता है। भाई साहब भी बोल रहा है कि मैं बार बार बोल के थक गया हूँ तो सब्सक्राइब कर दो। तो यहाँ पर मैंने अपने फिश को भी डाइट वगैरह डाल के दे दी, ये भी ऊपर आके अपनी डाइट एंजॉय कर रही हैं। तो ये हैं हमारे कुछ मनी प्लांट्स माशाल्लाह से। यहाँ पर मैंने अपने प्लांट्स वगैरह को पानी दे दिया। तो मैं आ जाता हूँ मॉन्स्टर केज के अंदर, आके देखता हूँ कि आज फिर से हमारा एक फ्लावर गिरा हुआ है नीचे। तो ये सारे भाई साहब जो है ना आराम से अपना इधर बैठे हुए एंजॉय कर रहे हैं। तो इनकी आवाज़ सुन के जो है दिल माशाल्लाह से खुश हो जाता है। वहाँ से ये लोग जो है ऊपर बैठ बैठ के इन लोगों ने सारे फ्लावर्स नीचे गिरा दिए। उन्होंने एक और फ्लावर नीचे गिराया हुआ था। तो ये देखें इन लोगों ने ये फ्लावर कहाँ पर फंसाया हुआ है कि इन दोनों फ्लावरों को अभी लगा देते हैं। माशाल्लाह से मैंने उधर इनको सामने वाली दीवार पे लगा दिया। तो यहाँ पर मेरी नजर जाती है बेबी के ऊपर, इसकी डेथ हो गई है। तो यहाँ पर मैंने इनको डाइट वगैरह दे दिया ऊपर आके अपने बजीज के पास। तो यहाँ पर माशाल्लाह से इनको चेक कर आराम से बैठे वहीं। इसी करते हो अपने मिनी व्लॉग को एंड लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।